हेलो दोस्तों, राधे राधे। देखिए हम आए एक वॉशिंग मशीन चेक करने जो कि एलजी की थी। इसका टाइमर देखिए ख़राब है, जो कि हमारे बीने भाई देखिए खोल रहे हैं वॉशिंग मशीन को। और कस्टमर का कहना था कि इसका टाइमर नहीं चल रहा। और ये देख लीजिए तस्वीर है। और ये देखिए ड्रायर है, जो कि वीडियो बने रही हम आपको दिखा रहे हैं अभी। और ये देखिए पूरा ओके है। ड्रायर को भी हम हाथ से चला के दिखाएंगे। वीडियो पे बने रहिए, हम दिखाते हैं आपको। देखिए ड्रायर ओके है और वॉश टाइमर ख़राब था, अभी हम दिखाते हैं आपको।